आप कॉफी और पाको को कंसीडर कर सकते हैं। ठीक है, नीचे देख यार, रोशनी नहीं आ रही ना मुझे। हाँ भाई, बस यहीं पे रखी। कॉर्बेट का ऐसा ही है। कॉर्बेट एक सिंगल रूम की कंपनी है। ठीक है, कॉम्सी को आप कह सकते हैं। कॉम्सी में मैंने 14 साल सर्व किए हैं। आई नो वेरी वेल कि क्या वो अपने मॉडल्स के ऊपर काम करते हैं। ठीक है, और मेरे पास यहाँ पे जो रूम है मैं उसके अकॉर्डिंगली मुझे आइडिया, हम लोग 6 सिटीज में यहाँ पे बैठे हैं। ठीक है, हमारी यहाँ पे प्राइस 150 के करीब है। ठीक है, हमारे खाली कराची में 4 ऑफिस हैं। हम हाँ, इस हवाले से सपोर्ट लेवल हमारे पास बहुत अच्छा है। ठीक है, मैं उस चीज़ को आपको कह सकता हूँ कि जो हमारी प्रोडक्ट है वो हम सर कितना डिफरेंस है। जी, कॉफी लियो शटरकॉक की तरह घुमाते हैं। यकीन करें, मुझे शटरकॉक की तरह घुमाए। मैं तो अभी आपको काउंट कर रहा हूँ ना। असद साहब कहते हैं कि जी उनसे बात करें। क्या नाम है यार उनका, आपके एक और साहब, मैं नाम भूल जाता हूँ, आगा साहब का। ठीक है, आगा साहब ने एक और बंदे साहब का मुझे भेज दिया, आबिद साहब का। आप लोग की डिमांड डिलीवर की और आज जनवरी एंड हो रहा है। मैं आपको सही बता रहा हूँ। असद भाई लाइन पे है तो पूछ, मैं को कहती यार, आप मुझसे ना पूछे, आगा साहब से पूछे। आगा साहब कहते हैं यार आप भी साहब से पूछे। आज सुबह का मैसेज है, मैंने कहा जी आज मैंने पेमेंट प्रोसेस की। मैंने कहा 3 महीने के बाद प्रोसेस की है, क्या प्रोसीजर है। मैं तो बड़ा डिस्टर्ब हुआ हूँ कि यार आप, मैं मेरा यकीन करे मेरे भाई, यहाँ पे जितने भी अकाउंट चल रहे हैं सबसे बैड पेमेंट यहाँ पे हुई है। जी जी, नहीं नहीं सर, कोई मसला नहीं माजरत का। बस आप मुझे पेमेंट क्लियर करा दें, वही बहुत है सर, बड़ी मेहरबानी। अब आपने एक तो आपने कैरिंग केस की, आप बाकी सारे वेंडर से भी कॉल करके इस लैपटॉप के साथ कैरिंग केस नहीं आता। जो एचपी की प्रो बुक आती है ना उसमें आता है, बाकी सर कोई भी बंदा नहीं लेता कैरिंग केस। ये एक हाँ, यस यस यस, और उसकी एक कॉस्ट है सर, उसकी एक कॉस्ट है। ठीक है, कोई भी नहीं देता, ऐसा नहीं है कि वो अपने पल्ले से कोई भी नहीं करेगा ना। अपने अपने कॉस्ट का हिस्सा रखेगा ना, कॉस्ट का हिस्सा होगा। आप अपने बिड के अंदर इस चीज को क्लियर करें कि भाई आज आरएफपी डालें तो उसको कैरी इसको मेंशन करें। ये चीज थोड़ी सी बिजी, अब आपने सारों से कंपैरिजन में आप बात कर रहे हैं। अब बाद में जब डिलीवरी आ जाएगी आप कहेंगे किसी को यार कैरिंग केस भाई मुझे डिलीवर करो। एक करीब में अगर रखे 2000 पे नेटवर्क पीछे होगा तो 2000 का कैरिंग केस देकर फंस जाएगा ना आपको। तो ना तो एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन हुआ। ठीक है, और जो बंदा डिलीवर करेगा वो आप पेमेंट उसको स्टॉप कर देंगे। तो इसलिए आप जो भी कॉल करें अपनी डिवाइस को के लिए उनको सबको कहेंगे कैरिंग केस करें। मांगा ही नहीं ना आपने, मांगा ही नहीं ना। मांगा होता तो जरूर देंगे। हम क्यों एक अपनी तरफ से दें। कोई ये नहीं कि कुछ लोग होते हैं अपनी कंपनी की ब्रांडिंग के साथ कैरिंग केस दे रहे होते हैं, कोई बैकपैक दे रहा होता है। जी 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 जी, बिल्कुल ऊपर चले जाएंगे, बिल्कुल बिल्कुल ऊपर चले जाएंगे सर, बिल्कुल ऊपर चले जाएंगे सर। 2000 रुपये सारी कैरिंग केस की कॉस्ट है। मैंने जो आपको यूनिट की प्राइस दी है, मैं आपको सर ये नहीं बोलूँगा 100 यूनिट की मुझे ये प्राइस मिली थी। मैंने एनालिसिस पास करके, लेकिन मैं फिर भी देख लो तो मैनेजमेंट से डिस्कस कर लेता हूँ। जो मैं आपको करके दे सकता, मैं सुबह आपको तो
मान लीजिए कि नहीं जी नहीं हमें पसंद नहीं है फिर भाई आई डोंट चाहिए ना उसको कुछ है वो तो गलती से उन्होंने मुझे भेजा है उसको पता ही नहीं और मैं 7,000 रुपये उसी से नीचे हूँ। और मुझे कह रहा 5,000 रुपये मुझे देना पड़ेगा और मेरा ट्रांसफर भाई हो गया क्या तो मैं सैलरी के ऑफिस और वो ऑफिस में मुझे यूज़ करने हैं कमेंटी दी ऑफिस एनवायरनमेंट के लिए आ रहे हैं उसको भी उसको आप यूज़ करना चाहते हो प्रोफेशनल लेवल पे ऑफिस के अंदर डेली उसमें 10 घंटे काम करना है 100 में से कि कभी यूजर को लोगों से ट्रैवलिंग भी करनी है वही कहीं जाना हो तो आप सर जी नेम क्या रखना है?